लगता है यहाँ कुछ है। देखती हूँ इसमें क्या है। अरे वाह, इतने सारे पैसे। अब तो दिवाली धमाकेदार मनेगी। चलो निकलती हूँ। अरे यार रुको थोड़ा। क्या हुआ भाई? लगता है मेरा पेट खराब हो गया है। कल मैंने मूली के पराठे खाए थे ना, इसलिए अभी मैं हल्का होके आता हूँ। आप हमेशा ऐसा करते हो। अरे यार आज तो मज़ा आ गया। सुशीला ने पैसे यहीं पे छुपा के रखे हैं। कहाँ रखे यार, देखता हूँ। ये क्या है? अरे दिखाई नहीं दे रहे। ये क्या है? अरे यहाँ पे तो नहीं है। और देखता हूँ, अरे यहाँ पे भी नहीं है। अरे ये क्या रखा है? लगता है इसमें सारे पैसे हैं। अरे वाह, मैं सारे पैसे लेके भाग जाऊँगा। अरे रुको, क्या कर रहे हो चोर? अरे कुछ नहीं दीदी, मैं कबाड़े वाला हूँ और पुराना सामान इकट्ठा करता हूँ और अपना पेट भरता हूँ, इसलिए इसे ले जा रहा था मैं, बस। और कुछ नहीं है दीदी। अच्छा ये बात है। रुको थोड़ा, मेरे पास इससे भी बड़ा बर्तन है, लेकर आती हूँ। ये देखो, इससे भी बड़ा और महंगा। दीदी लेकिन ये तो टूटा है, मैं जिसे नहीं ले सकता। ये तुम्हें लेना ही होगा, नहीं तो तुम्हें एक भी बर्तन नहीं मिलेगा। अरे दीदी रुको, इतना गुस्सा मत हो, मैं दोनों बर्तन ले लूंगा। कितने पैसे देने हैं? छोटे बर्तन के 1200 और इसके 1800। और तुम्हें मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करना होगा, समझ गए ना?